أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب. إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم؟ النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب. ما قدر الله حق قدره. إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده. هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين. من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء
على الناس، فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. ترجمة: کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ ہی نے زمین کی تمام چیزیں تمہارے لیے مسخر کر دی ہیں، اور اس کے فرمان سے پانی میں چلتی ہوئی کشتیاں بھی، وہی آسمان کو تھامے ہوئے ہے کہ زمین پر اس کی اجازت کے بغیر گر نہ پڑے، بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں پر شفقت اور نرمی کرنے والا اور مہربان ہے، اسی نے تمہیں زندگی بخشی، پھر وہی تمہیں مار ڈالے گا، پھر وہی تمہیں زندہ کرے گا، بے شک انسان البتہ ناشکرہ ہے۔ ہر امت کے لیے ہم نے عبادت کا ایک طریقہ مقرر کر دیا ہے جسے وہ بجا لانے والا ہے، بس انہیں اس امر میں آپ سے جھگڑا نہ کرنا چاہیے، آپ اپنے پروردگار کی طرف لوگوں کو بلائیے، یقیناً آپ ٹھیک ہدایت پر ہی ہے۔ پھر بھی اگر یہ لوگ آپ سے الجھنے لگیں تو آپ کہہ دیں کہ تمہارے اعمال سے اللہ بخوبی واقف ہے، بے شک تمہارے سب کے اختلاف کا فیصلہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ آپ کرے گا۔ کیا آپ نے نہیں جانا کہ آسمان و زمین کی ہر چیز اللہ کے علم میں ہے، یہ سب لکھی ہوئی کتاب میں محفوظ ہے، اللہ تعالیٰ پر تو یہ امر بالکل آسان ہے، اور یہ اللہ کے سوا ان کی عبادت کر رہے ہیں جس کی کوئی خدائی دلیل نازل نہیں ہوئی، نہ وہ خود ہی اس کا کوئی علم رکھتے ہیں، ظالموں کا کوئی مددگار نہیں۔ جب ان کے سامنے ہمارے کلام کی کھلی ہوئی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو آپ کافروں کے چہرے پر ناخوشی کے صاف آثار پہچان لیں گے، وہ تو قریب ہوتے ہیں کہ ہماری آیتیں سنانے والوں پر حملہ کر بیٹھے، کہہ دیجئے کہ کیا میں تمہیں اس سے بھی زیادہ بدتر خبر دوں، وہ آگ ہے جس کا وعدہ اللہ نے کافروں سے کر رکھا ہے، اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے۔ لوگوں، ایک مثال بیان کی جا رہی ہے، ذرا کان لگا کر سنو، اللہ کے سوا جن جن کو تم پکارتے رہے ہو وہ ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، گو سارے کے سارے ہی جمع ہو جائیں، بلکہ اگر مکھی ان سے کوئی چیز لے بھاگے تو یہ تو اسے بھی اس سے چھین نہیں سکتے، بڑا بودا ہے طلب کرنے والا، اور بڑا بودا ہے وہ جس سے طلب کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے اللہ کے مرتبے کے مطابق اس کی قدر جانی ہی نہیں، اللہ تعالیٰ بڑا ہی زور اور قوت والا اور غالب اور زبردست ہے۔ فرشتوں میں سے اور انسانوں میں سے پیغام پہنچانے والوں کو اللہ تعالیٰ ہی چھانٹ لیتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا اور دیکھنے والا ہے، وہ بخوبی جانتا ہے جو کچھ ان کے آگے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے، اور اللہ ہی کی طرف سب کام لوٹائے جاتے ہیں۔ اے ایمان والو، رکو سجدہ کرتے رہو اور اپنے پروردگار کی عبادت میں لگے رہو اور نیک کام کرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، اور اللہ کی راہ میں ویسا ہی جہاد کرو جیسے جہاد کا حق ہے، اسی نے تمہیں برگزیدہ بنایا ہے، اور تم پر دین کے بارے میں کوئی تنگی نہیں ڈالی، دین اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کا قائم رکھو، اسی اللہ نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے، اس قرآن سے پہلے اور اس میں بھی، تاکہ پیغمبر تم پر گواہ ہو جائیں اور تم تمام لوگوں کے گواہ بن جاؤ، بس تمہیں چاہیے کہ نمازیں قائم رکھو اور زکوٰۃ ادا کرتے رہو اور اللہ کو مضبوطی سے تھام لو، وہی تمہارا ولی اور مالک ہے، بس کیا ہی اچھا مالک ہے اور کتنا ہی بہتر مددگار ہے۔ جزاکم اللہ خیر۔آج ہم سورت الحج کے مکمل کرنے کے مرحلے میں پہنچ چکے، الحمدللہ آج ہمارا سورت الحج کی تکمیل ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اسی طرح تمام صورتوں کی تکمیل کرنے والا، بہترین انداز سے ہمیں سمجھنے والا بنائے اور اس پر عمل کرنے والا، لوگوں کو پہنچانے والے بنائے، اللہم آمین یا رب۔ الحمدللہ آج جو دو رکوع آپ کے سامنے تلاوت کیے گئے رکوع، ان دو رکوع میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے کیا درس نصیحت رکھا ہے، رکوع نمبر 9 اور 10، یہ دو رکوع میں
अल्हम्दुलिल्लाह काफी सारी बातें, जैसा कि हम अक्सर देखते हैं ना कि लास्ट रुकू जो होते हैं वो आखिरी यानी पैगाम जो होता है हर सूरत का, और उसमें निचोड़ होता है। तो आइए आज देखते हैं क्या अल्लाह तबारक व ताला ने हमारे लिए बेहतरीन दर्स नसीहत इसमें रखी है। जैसे कि पिछले कल के दो रुकू में हमने क्या देखा था, कल के दो रुकू में छठा और सातवां था ना, तो हमने क्या देखा था कि अल्लाह तबारक व ताला ने ये ऐलान करा दिया था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुल्लम खुल्ला खबरदार करने वाले हैं, जो नेक अमल करेंगे उनके लिए बख्शिश है, रोजी है, और जो अल्लाह को अल्लाह की निशानियों को पस्त करने की कोशिश करेगा तो उसके लिए क्या है, दोजख है। और जितने भी नबी आए इससे पहले सबकी यही ख्वाहिश थी, रसूल नबी जितने भी गुजरे सबकी यही ख्वाहिश थी, दिल की तमन्ना कि उनके कौम के तमाम तबके तमाम लोग जन्नत में पहुंच जाएं। लेकिन शैतान ने क्या किया, लोगों को क्या किया, नबी की बातों में मिलावट करके उनको उनके दिलों में मिलावट कर दी, यानी दिल में नबी की बात उतरने से पहले इन लोगों ने क्या किया, शयातीन ने मिलावट कर दी। और मिलावट में शैतान अपनी मिलावट में किसके लिए कामयाब होता है, जिसके दिल में शको शुबा होता है। पिछले दरस में हमने पढ़ा था ना, जिसके दिल में शको शुबा होता है, मुनाफिक होता है, तो उसके ऊपर शैतान का जोर चलता है। तो जहां पर ईमान कमजोर होता है तो उस कमजोर ईमान के ऊपर शैतान के हमले होते हैं। और कॉमन जो इंसान होता ना, हर वो इंसान जो मतलब उसको अभी कुछ भी पता ही नहीं है, कोई कौन उसका रब है कुछ भी पता नहीं, उसने होश संभाला, और अगर वो बुराइयों की तरफ रागिब है, शैतान के बहकावे में है, बुराइयों की तरफ रागिब है, तो फिर हिदायत जल्दी उसको नहीं मिलेगी। हाँ, नेकी की तरफ उसका दिल मायल है तो अल्लाह ताला उसको हिदायत देगा, और ये इंसान के अपने ऊपर है ना। अब ये यहाँ पर बात नहीं हो रही काफिर मुशरिक मुनाफिक मुसलमान की, यहाँ पे बात हो रही है एक कोई भी एक है इंसान, लफ्ज़ कोई एक अन्नास बोले ना, या यूह अन्नास है लोगों, तो अब लोगों में से हर कोई है, तो अब वो लोगों में से कोई जिसको मजहब का कुछ भी इल्म नहीं है, किसी भी मजहब का इल्म नहीं है, लेकिन अगर वो उसका झुकाव नेकी की तरफ है तो इस्लाम को वो जल्दी कबूल कर लेगा, दीन फितरत पर वो कायम है तो फिर इस्लाम को कबूल कर लेगा, नहीं तो शैतान के बहकावे में है। तो जैसे अल्लाह ने यहाँ पर फरमाया कि शैतान अपनी बातें किसको मिलाकर आजमाइश का जरिया, शैतान की मिलावट किसके लिए होती है, जो उसके दिलों में मर्ज होता है, यानी खुलूबिहिम मरदुन, उनके दिलों में मर्ज है, मतलब कौन है ये, मुनाफिक, जैसा कि हमने सूरह बकरा में भी पढ़ा था। तो ये, और बेशक जो जालिम लोग सख्त दिल होते हैं ना, उनको भी अल्लाह हिदायत जल्दी नहीं देता, शैतान के कब्जे में होते हैं वो लोग। और ये भी पढ़ा था हमने कि काफिरों पर कयामत आने वाली है, तो उन लोगों के लिए वो मनहूस दिन होगा, और उस दिन बादशाहत सिर्फ अल्लाह ही की होगी, फैसला फरमाएगा वो, नेक आमाल वाले तो जन्नतों में होंगे और कुफ्र करने वाले जलील ख्वार होकर अजाब में गिरफ्तार होंगे। और जो अल्लाह की राह में हिजरत किए और शहीद हो गए, या फिर हिजरत करते करते तबई मौत भी मर गए, तो अल्लाह उनको बेहतरीन रोजियों से नमाजेगा, यानी जन्नत के दर्जात उनके लिए बुलंद होंगे, वहां पर वो अल्लाह से राजी हो जाएंगे। और ये भी पढ़ा था हमने पिछले दर्स में कि जो भी यानी मतलब ज्यादती करे तो उसके साथ उतनी ही ज्यादती करना, उससे बढ़ के नहीं करना है, अगर फिर जालिम फिर से ज्यादती करता है तो फिर अल्लाह उस मजलूम के लिए काफी हो जाएगा। और वो अल्लाह कौन है जो रात को दिन में, दिन को रात में दाखिल करता है, यानी उतनी बड़ी कुदरत है उसकी, ये सब अल्लाह ही का हक है। और ये जिस जिसको पुकारते हैं ना अल्लाह के अलावा वो बातिल है, और अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत की निशानी बताई थी लास्ट जो आयत हमने पढ़ी थी कि अल्लाह आसमान से पानी बरसाता और उसके जरिए से क्या होती, जमीन सरसब्ज शादाब हो जाती, आसमानों जमीनों में जो भी है सब उसी का है, और उस वो बेनियाजों वाले की तारीफ है। अब फिर कंटिन्यू हो रहा है आगे, यानी अल्लाह ताला की जो हम्द सना है, अल्लाह ताला की जो तौहीद है वो कंटिन्यू हो रही है। अल्लाह ताला फरमाता है आसमान और जमीन में जो कुछ है सब उसी का है, यकीनन वही है बेनियाज तारीफों वाला, लहू माफी समावती माफी लड़, व इन अल्लाह लहुल गनीयुल हमीद, वही बेनियाज है तारीफों वाला है। और अल्लाह ताला सवाल कर रही कि आज आज जो हमने पढ़ा रुकू नंबर 9 और आयत नंबर है 65 सूरह हज की, क्या पढ़ा हमने अभी जो आपने तिलावत और तर्जुमा सुना, अलम तरा अन्न अल्लाह, क्या तूने नहीं देखा कि अल्लाह सखरा मुसक्खर कर दिया अल्लाह ने, लकुम तुम्हारे लिए, सुभान अल्लाह, मेरी बहनों अल्लाह ताला मुझसे और आपसे कहता है कि मैंने तेरे लिए मुसक्कर किया किस चीज को, माफी समा माफी लड़ जो भी जमीन में है ना, माफी लड़ दी जो भी जमीन में है वो तेरे लिए मैंने मुसक्कर किया, यानी जमीन में बड़ी से बड़ी चीज है
खुद जमीन ही ले लो, खुद जमीन ही ले लो। जमीन इतनी बड़ी चीज है, लेकिन अल्लाह ने क्या किया, उसको नरम बनाया, इंसान अपने मुताबिक उसको ढालता है ना। उसको सख्त सख्त जमीन चाहिए ताकि उसे यानी घर बनाना हो, तो जमीन की पुख्तगी के लिए वो इंतजाम करता है, जमीन को पुख्ता कर देता है। उसे खेती के लिए नरम चाहिए तो उसमें हल चला चला के उसको नरम कर देता है। उसे सख्त चाहिए तो सख्त करता है मिट्टी को, नरम चाहिए तो नरम करता है, मोतेदिल चाहिए तो मोतेदिल रखता है। उस मिट्टी से ही छान छान कर उसे बारीक रेत करके वो रेत से घर बनाता है। सुभान अल्लाह, यानी अल्लाह ताला ने उतनी बड़ी जमीन को बंदे के अंडर कर दी, मुसक्कर कर दिया बंदे के लिए। फिर जमीन में और कई चीजें, समंदर है, इतने बड़े बड़े समंदर, और वो समंदर को भी मुसख्खर कर दिया अल्लाह ने हमारे लिए। अल्लाह फरमाता है वल फुल्क, वल फुल्क, देखो कश्तियों को देखो, तजरी फिल बहरी, दौड़ती है वो किसमें, समंदरों में, पानी में, बाहर में, यानी समंदर में चलती है, बी अम्री ही, अल्लाह के हुक्म से। और देखो वायुम सी को समा, और उसने थाम रखा है किसको, आसमान को, कि अंतका अलल अर्दी, कि वो जमीन पर गिर ना जाए। आसमान को वही जात थामे हुए है अल्लाह, जिसने इसको जमीन पर गिरने नहीं दिया। अंतका अलल अर्दी इल्ला बी इज़्नी, यानी अल्लाह के इज्न से बगैर इजाजत के गिरता नहीं। मतलब ये कि एक दिन अल्लाह इजाजत दे देगा और वो गिर जाएगा, और कयामत तबाह बर्पा हो जाएगी, हर चीज तबाह ताराज हो जाएगी। अब अल्लाह ही की मेहरबानी, जिसने थामे रखा, किसी को इसकी इजाजत नहीं कि वो यानी अपने मर्जी से कुछ काम करे। अल्लाह ने अपने हाथ में सब चीज रखी है। कश्तियां बड़ी बड़ी समंदर में चलती है। देखिए भाई, आप समंदर में कोई चीज डालो तो वजन से नीचे चले जाता है ना, पानी के नीचे जाती है ना कोई भी चीज। अभी पानी के ऊपर तैर रही है, ठीक, कोई चीज तैर रही है, लेकिन उसके ऊपर कोई वजन चीज डाल दो आप अंदर चले जाती। लेकिन नहीं, अल्लाह ताला ने कैसी अपनी कुदरत रखी, सुभान अल्लाह, के बड़े बड़े जहाज कंटेनर में, यानी बड़े बड़े जहाज में बड़े बड़े कंटेनर्स होते हैं, उसमें बड़ा बड़ा भारी भारी सामान, मिशनरीज, कई चीजें ना, इधर से गाड़ियां एक्सपोर्ट होती हैं, गाड़ियां कई, मतलब बड़ी बड़ी गाड़ियां गाड़ियां एक्सपोर्ट होती हैं, बड़ी बड़ी मशीनरीज एक्सपोर्ट होती हैं, और सवों टन, यानी एक टन ही 100 केजी का होता ना, तो वो सवों टनों के, मतलब इंसान उठा नहीं सकता उसको, मशीनों से, क्रेनों से उठाते हैं, उतना वजन कश्तियों में डाल कर लाते हैं। और मजाल की कश्ती डूबे पानी में नहीं, तो अल्लाह कहता है कि मेरी मेहरबानी, जो तुम बिजनेस कर रहे हो, जो तुम इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस करता है, बंदा करोड़ों कमाता है, किसकी मेहरबानी, अल्लाह की मेहरबानी। वो अल्लाह ही है जो तुम्हारे लिए, उसने समंदर को भी मुसक्कर कर दिया, जमीन पे जितनी चीजें हैं तुम्हारे लिए मुसक्कर की। अलम तरा, क्या तूने नहीं देखा, अन अल्लाह सखर लकुम, कि अल्लाह ने मुसक्कर कर दिया तेरे लिए, माफिल माफिल अर्दी, जो भी जमीनों में है। जमीनों में कितनी चीजें हैं मेरी बहनों, कई चीजें ऐसी जिसका हमको इल्म नहीं है। अभी कई बहनें हमारी ये जो सुन रही हैं, तो उनको नहीं पता था होगा कि मतलब बड़े बड़े मिशनरीज कंटेनर्स में आते, अच्छा पता भी था होगा तो गौर नहीं किया होगा ना, कि कश्तियों में, जो बड़ी बड़ी कश्तियां चलती हैं समंदर में, उसमें 100 केजी का वेट डाल के लाते हैं, लेकिन वो कश्ती नहीं डूबती। इस बात पर भी हमें गौर करना है। ये अल्लाह कहता है कि मैंने तेरे लिए मुसख्खर किया, तेरे तेरे ताबे, यानी तेरे तेरे लिए मुसख्खर कर दिया, वो हमारे यानी बस में कर दिया अल्लाह ने उसे। जमीन की तमाम चीजें अल्लाह ने हमारे बस में कर दी हैं, हत्ता कि जानवर, बड़े बड़े जानवर ना, शेर तो इतना मतलब इंसान को खा जाता, लेकिन अल्लाह ने उसको, एक इंसान को इतनी ताकत दी कि वो शेर को भी अपने काबू में करता है। रिंग रख के वो कहता है, वो रिंग में से कूद तो वो कूदता है, यानी वो इंसान को इतनी काबिलियत दी कि वो उसे शेर को भी ट्रेन कर सकता है, ताबे कर सकता है, वो उस पर हाथ फिराता है तो वो दुम हिलाते बैठ जाता उस मालिक के पास। शेर है हालांकि इतना बड़ा, हाथी है इतना बड़ा जानवर, अल्लाह ने इंसान को मुसख्खर कर दिया उसके लिए, जानवर को वो मुसख्खर कर दिया इंसान के लिए। बड़े बड़े जंगली जानवर ले लीजिए, नहरें ले लीजिए, बड़ी बड़ी नहरें बहती हैं, इंसान क्या करता है, वो नहरों का सिमत मोड़ता, वो करता, फला करता, डैम बनाता, उसको रोक देता, पानी को जाने देता, यानी उसके ऊपर उसका बस चलता है इंसान का। बड़े बड़े दरख्त है, बेशुमार चीजें जो इंसान के नफा के लिए हैं, अल्लाह ने हर चीज में इंसान की नफा, हत्ता के मेरी बहनों कई जड़ी बूटियां ऐसी हैं
कई जड़ी बूटियां ऐसी हैं, पत्ते, हमें क्या पता कि उसे पत्ता है, अल्लाह ने उसको हमारे लिए मुसख्खर किया, वो पत्ता घस के जख्म पे उसका रस डालते हैं, यूं में जख्म सूख जाता। यानी अल्लाह ने एक एक चीज को हमारे लिए बनाया, छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी। हम क्या समझते हैं इतने जंगली, इतने सारे दरख्त हैं तो सारे तो काम नहीं आएंगे, सारे काम आते हैं इंसान को, इंसान के लिए सारे, मतलब हर चीज में अल्लाह ने उसकी अपनी कुदरत रखी, और किसके लिए? सुभान अल्लाह, इंसान के लिए। अल्लाह कहता है तुम नहीं देखते, अलम तारा, क्या तूने नहीं देखा कि अन्न अल्लाह सखर लकुम, के अल्लाह ने मुसखर कर दिया तेरे लिए, माफिल अर्ज, जो भी जमीनों में है, वल फुल्क, और कश्तियां देखो बड़ी बड़ी, तजरी फिल बहर, वो समंदर में दौड़ती हैं, भी अम्री ही, उसके हुक्म से, यानी अल्लाह के हुक्म से, वह युमसिकु समा, और वो आसमान को थामे हुए, आ तक्का अलल अर्ज, के वो जमीन पर गिर ना जाए, इल्ला भी इज्नी, सिवाय के अल्लाह के इज्न से, अल्लाह एक दिन हुक्म देगा तो वो आसमान गिरेगा। इन अल्लाह बिन्ना से लराउफ रहीम, बेशक अल्लाह क्या है, लोगों पर बड़ा मेहरबान है ना, इसीलिए मेहरबान है, इसीलिए तो ये तमाम चीजों को अल्लाह ने मुसख्खर कर दिया हम पर, जो उसका नाम लेता है उसके लिए भी मुसख्खर किया, जो उसका नाम नहीं लेता उसके लिए भी मुसख्खर किया, जो उसकी फर्माबरदारी करता है उसके लिए भी मुसख्खर है, जो नाफरमानी करता है उसी के लिए भी ये मुसख्खर है, यानी उसके बस में कर दिया अल्लाह ने। इसीलिए तो कह रहा कि तू देख ना, मैंने तेरे लिए, तेरे बस में किया है, तो लिहाजा फर्माबरदारी कर अल्लाह की। अल्लाह तो है शफीक, रऊफ और रहीम है, लेकिन उसकी ये रऊफी, उसकी ये रहीमी कयामत के दिन सिर्फ मोमिन के लिए होगी, काफिर के लिए नहीं होगी। तो काफिर को आज मोहलत है, इनकार करने वाले को, मुशरिक को, काफिर को, मुनाफिक को, फासिक को आज मौका है, लेकिन कयामत के दिन नहीं मिलेगा। कयामत तो छोड़िए बहुत दूर की बात है, खुद इंसान की मौत उसकी कयामत सगरा है, उससे पहले वो तौबा कर ले। और वही है जिसने, वहु अल्लदी अहयाकुम, वही है जिसने तुझे जिंदगी बख्शी, वही है जिसने तुमको, तुम सबको जिंदगी बख्शी, सुम्मा युमीतुकुम, फिर तुम सबको मारेगा, सुम्मा युहीकुम, फिर तुम सबको जिंदा करेगा, इन्नल इंसान लकफार लकफूर, इन्नल इंसान लकफूर, यानी बेशक इंसान तो बड़ा नाशुक्रा है। यानी अब देखिए, अल्लाह ने हयात दी, कभी हमने ये नहीं कहा कि अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे हयात दी, काम करने का मौका दिया, तेरे दीन पर चलने का मौका दिया, अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे हयात दी, इबादत करने का मौका दिया। कहें हम अपनी जुबान से अल्लाह का शुक्र अदा करें तो अल्लाह हमारी हयात में बरकत देगा, बरकत वाली हयात होगी इंशाल्लाह, क्योंकि हम अल्लाह ताला बता रहे, लाइन शकर तुम, अगर तुम अल्लाह का शुक्र अदा करोगे, अजीदनकुम, अल्लाह मजीद देगा। तो कहिए कहिए अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे इबादत हयात दी, हयात में इबादत की तौफीक दी। तो अल्लाह इंशाल्लाह हमें मजीद तौफीक देगा इंशाल्लाह। तो बहरहाल अल्लाह ताला बता रहे हैं कि तो नाशुक्रा है बंदा, इसको मैं हयात दिया फिर मौत दूंगा, इन सबको मैंने हयात दी फिर इन सबको मौत दूंगा, फिर इन सबको उठा खड़ा करूंगा। कि देखता नहीं इंसान कि पैदा करने वाला कौन है, क्या माँ के पेट में इतना यानी कुव्वत है, इतनी मतलब कुदरत है कि वो खुद से बन जाए पूरा अंदर उसके, मतलब क्या कहते हैं कि खून के लोथड़े से वो गोश्त का लोथड़ा बने, उसके अंदर आंख नाक पूरे पार्ट्स ऑफ द बॉडी आए, पूरा एक इंसान बन जाए उसके पेट में, तो मुमकिन है? नहीं है, एक इंसान के बस में ये नहीं है कि वो इंसान को बना सके। अरे वो इंसान तो इंसान, आगे चल के हम देखेंगे मक्खी, मक्खी भी नहीं बना सकता, फिर क्यों अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करता? अल्लाह ताला सवाल कर रहे हैं कि ये देखो, ये तो वो वही है रब, पहचानो उस रब को, उसने तुमको जिंदगी बख्शी, उसने तुम सबको जिंदगी बख्शी, फिर युमी तुकुम, तुम सबको मारेगा, यानी मौत, सबको मौत आनी है, कुल्लु नफ्सिन जाइकतुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है, कुल्लू मन अली हफान, हर एक को फना होना है, और बाकी रहने वाली जात कौन सी, वया बका, कौन बाकी रहेगा, वजहु रब्बिका दिल जलाली वल इकराम, तेरा रब जो के इकराम वाला है, जलाल वाला है, तो वो रब बाकी रहेगा, बाकी सबको तो फना होना है। तो अल्लाह ताला बता रही है कि फिर तुम सबको हयात दिया अल्लाह ने, तुम सबको मौत देगा, फिर तुम सबको जिंदा करेगा। इसी जिमन में और एक आयत आई है ना सूरतुल बकरा में, सूरतुल बकरा में यही यही अल्फाज हैं, थोड़े रद्दो बदल के साथ, क्या है वो आयत वहां पर सूरह बकरा में,
औज़ बिल्लाह मिनश शैतान रजीम, कैफ तकफुरून बिल्लाह, तुम कैसे कुफर का रवैया अख्तियार करते हो जबकि तुम कोई चीज थे ही नहीं। कैफ तकफुरून बिल्लाह वकुंतुम अमवातन, तुम एक मुर्दा चीज थे। कैफ तकफुरून बिल्लाह वकुंतुम अमवातन सुम्मा युमीतुकुम, अल्लाह ने तुमको तुम एक मुर्दा चीज थे, अहियाकुम, अल्लाह ने तुमको हयात दी, सुम्मा युमीतुकुम फिर मारेगा, सुम्मा युहीकुम फिर जिंदा करेगा, सुम्मा इलैहि तुरजाउन फिर उसी की तरफ तुमको लौट कर जाना है। यानी उस आयत में अल्लाह ने कहा कि तुम कैसे कुफर का रवैया अख्तियार करते हो जबकि तुम एक मुर्दा चीज थे, अल्लाह ने तुम्हें हयात बख्शी फिर मारेगा। यानी हम मुर्दा ही थे ना पहले, यानी कुछ यानी जान नहीं थी ना हमारे पास। जान किसने डाली? अल्लाह ने डाली ना। माँ के पेट में जो बच्चे के अंदर जान पड़ती है वो जान कौन डालता है? रब के हुक्म से वो रूह हमारे अंदर आती है, रब के हुक्म से ही हमारे अंदर से रूह जाती है। तो वो रब का हुक्म हुआ तो हमें हयात मिली ना, पहले तो मुर्दा चीज कोई चीज ही नहीं थे, फिर अल्लाह ने हयात दी, फिर अल्लाह हमको मारेगा जो जमीन दुनिया की जो मौत होती है, फिर अल्लाह ताला जिंदगी देगा, कब? जिंदगी बादुल मौत। तो ये सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहीकुम सुम्मा इलैहि तुरजाउन सुम्मा सुम्मा सुम्मा, यानी पहले मुर्दा थे फिर हयात दी फिर मारेगा इंसान को अल्लाह ताला फिर जिंदा करेगा। तो सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला ने कुरान में कई मर्तबा ये कह दिया कि तुम कोई चीज थे ही नहीं, शय्यम मजकूरा, कोई जिक्र की चीज थे ही नहीं, अल्लाह ने तुमको वजूद बख्शा। शुक्र अदा क्यों नहीं करते अल्लाह का? अल्लाह ने तुमको वजूद बख्शा तो उस रब का शुक्र क्यों अदा नहीं करते? बेशक इंसान तो भले लकफूर बड़ा नाशुक्रा है, यानी अक्सरियत अक्सरियत इंसान की क्या है? नाशुक्री है। वो रब का शुक्र अदा करना सब में अफजल तरीन ये अमल है, शुक्र में सब में बड़ा अमल, शुक्र में सब में अफजल अमल ये है कि बंदा अल्लाह की इबादत करे, उसने बनाया ना उसी की इबादत करे। कहते ना भाई कि मतलब बच्चा माँ बाप की फरमाबरदारी नहीं करके सारे महल्ले के अंकल आंटी की फरमाबरदारी कर रहा, माँ बाप की नहीं कर रहा, तो बोलते नहीं कि मतलब अरे ये तो हक रखते ना तेरे माँ बाप है, पहले तू इस माँ बाप की फरमाबरदारी कर। तो सुभान अल्लाह, हम तो माँ बाप हम माए हैं तो बड़े धड़ल्ले से कहती हैं कि भाई माए माँ हूं मेरी बात तो मानना चाहिए, है ना, कहती है ना मैं माँ हूं तो इसे चाहिए कि मेरी बात ये माने। तो फिर सुभान अल्लाह तुम्हारा रब अल्लाह कहता है कि मैं तुमको पैदा किया, तुमको मारूंगा, मैं ही तुम्हारा पालनहार हूँ, मैं ही तुमको जिंदगी हयात मौत देने वाला, जिंदगी बादुल मौत भी देने वाला मैं ही हूँ, फिर शुक्रिया में फरमाबरदारी करो अल्लाह की। लेकिन नहीं, कई इंसान क्या है? नाशुक्र हैं। अल्लाहुम्मा जअलना मिन अश्शाकिरीन, अल्लाह हम सबको शुक्र करने वालियां बनाए, अल्लाहुम्मा आमीन या रब। आगे अल्लाह ताला फरमाता है लिकुल्ली उम्मतिन जअलना मनसकन, मनसकन हम, उनके लिए क्या किया अल्लाह ने? हर उम्मत के लिए इबादत के तरीके बनाए, हर उम्मत के लिए अल्लाह ने क्या किया? इबादत के तरीके मुकर्रर कर दिए जिसे वो बजा लाने वाले हैं। नासिकुहू, नासिकु, जिसको वो बजाने, हर उम्मत के लिए हमने इबादत का एक तरीका मुकर्रर कर दिया जिसे वो बजा लाने वाले हैं, बस इन्हें इस अम्र में आपसे झगड़ा नहीं करना चाहिए। फला युनाज़िउन्नका फिल अम्री, यानी हर जमाने में अल्लाह ताला ने क्या किया, एक एक शरीयत लोगों के लिए अलग अलग मुकर्रर की। जैसे कि पहले 5 वक्त की नमाज फर्ज नहीं थी, इबादत के दूसरे तरीके थे उनके, सुबह और शाम उनको इबादत, सुबह और शाम नमाज पढ़ना था, बाकी की दूसरी इबादतें थी उनकी। अल्लाह ने हमारे लिए अलग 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 शरीयत मुकर्रर की, उनके लिए अलग थी। हाँ कुछ चीजें ऐसी हैं जो बराबर बराबर थी दूसरी शरीयतों में भी और शरीयत मोहम्मदिया में, जैसे कुर्बानी की बात हुई ना पिछले हमने पढ़ा था कुर्बानी, तो अल्लाह ने हर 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 उम्मत में कुर्बानी का तरीका राइज किया था, अलग अलग तरीके थे लेकिन कुर्बानी तो थी। नमाज का भी अलग अलग तरीका था, अलग अलग यानी औकात थे लेकिन सबको थी। यानी बात चीजों में से एक दूसरे से मुख्तलिफ भी होती है, जैसे तौरात में उम्मत मूसा अलैहि सलाम के लिए, इंजील इंजील की उम्मत, इंजील किसकी उम्मत के लिए है? उम्मत ईसा के लिए है। तौरात किसके लिए है? उम्मत मूसा के लिए है। तौरात में अलग शरीयत थी, इंजील में अलग शरीयत थी, अब कुरान है तो ये उम्मत मोहम्मदिया के लिए है, इसमें शरीयत अलग है, जाबिते हयात अलग है। अब इनको उससे भी ऑब्जेक्शन था, यहूद बोलते थे नहीं हमारे तौरात में ऐसा है ना,
फिर यही चमल करते हैं हम कुरान का क्यों कहते। तो तुम जब उम्मते मोहम्मदिया में आ गए हो, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत में तुम जिंदा हो, तो तुम्हें चाहिए कि पिछला सारा छोड़ छाड़ कर कुरान की तरफ आ जाए, उसके अहकाम पर अमल करें। ये मनासी के जो जो मनासी के इबादात हैं, जो इबादात के तरीके हैं, वो बजाना है। अब पिछला तो मनसूख हो गया तुम्हारे लिए। हाँ, तुमको ईमान लाना है कि अल्लाह ही की किताबें हैं, लेकिन मनसूख हो गई ना, इसीलिए तो कुरान का नुजूल हुआ। अब अल्लाह ताला बता रही कि हर उम्मत के लिए हमने इबादत का एक तरीका मुकर्रर कर दिया। लिकुल्ली उम्मतिन जालना मनसकन हम नासिकूहू, उस पर वो अमल करता है, उस मनसक पर वो चलता है। अफला युनाजिउन्ना का, अब नहीं करना चाहिए उन्हें तनाजा, अरे ये ऐसा क्यों, वो ऐसा क्यों, तुमको बहस नहीं करना है, जो शरीयत बोली उसके ऊपर अमल करना है। अफला, बस तुम नहीं, युनाजिउन्ना का, बस ना वो ना उनसे तुमसे झगड़ा किया जाए। फिल अमरी, मेरे हुक्म है, यानी अल्लाह का हुक्म है ना, अल्लाह के हुक्म में आप क्यों झगड़ा कर रहे हैं? यानी अल्लाह ने आपको जो दीन शरीयत अता किया है, जो उसूल बताए हैं, जो जिंदगी के तरीके बताए हैं, उसके ऊपर अमल करना है। साबिक शरीयत से आपको कोई लेना देना नहीं है। साबिका शरीयत से, साबिका उम्मतों पर जो किताबें अहकाम नाजिल हुए थे, उससे आपका लेना देना, आपको करना है शरीयत मुहम्मदी की पाबंदी, कुरान के अहकाम पर अमल। झगड़े नहीं करना कि कुरान में ऐसा है, फिर तौरात में ऐसा था ना, इंजील में ऐसा था ना। अब जैसे कि बनी इसराइल के कौम में से एक कौम के लिए सबत का था मामला, तो कोई सवाल कर रहे थे कि हमारे लिए भी कुछ है क्या, हफ्ते के दिन कुछ भी ऐसा करना वैसा नहीं करना, कुछ भी नहीं है। उनकी शरीयत थी, वो उनको अल्लाह ने दी थी अहकामात, उनको दिए थे हफ्ते के दिन शिकार नहीं करना, वो फला फला, जो अहकाम थे उनके लिए थे। अब हमारे लिए कुरान में अहकाम है, हमें जो देखना है कुरानी अहकाम को देखना है। तो उस जमाने में लोग झगड़ते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ये क्या है, तौरात में ऐसा था ना, ईसाई आते कहते इंजील में ऐसा है ना, फिर कुरान में ऐसा बोल रहे हैं आप। तो अरे, इंजील में जो अहकाम थे वो ईसा अलैहि सलाम की कौम के लिए थे, वो हो गया, अब कुरान आया, इंजील के अहकाम खत्म। झगड़ा नहीं करना चाहिए उनको। तो अल्लाह ताला बता रही कि फला युनाज़िउन्नका फिल अमरी बदउ इला रब्बिक, और दावत दो, लोगों को बुलाइए अपने परवरदिगार की तरफ। इन्नका लअला हुदम मुस्तकीम, यकीनन आप ठीक हिदायत पर हैं। यानी आप इनके झगड़े की परवाह नहीं करें, अगर ये कुछ भी बोल ले रही, झगड़े कर रही, नहीं ये सही है वो गलत है, वो उनके झगड़ों की, उनके हुज्जतों की, उनकी बातों की परवाह ही मत कीजिए, बल्कि उनको अपने रब की तरफ दावत देते रहें। क्योंकि अब सिरात मुस्तकीम पर सिर्फ आप ही हैं गामजन, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कहा कि इन्नका बेशक लअला हुदम मुस्तकीम, आप ही अलबत्ता हिदायत पर हैं, सही राह रास्त पर हैं। इनको बुलाओ, इनकी बात सुनो ही मत, इनको कुछ भी बोल रहे हैं, ये सही है वो गलत है, आप कंपेयर करके, उनको बहस करके, उनको खायल करने की जरूरत नहीं। आप बुलाओ इनको अपनी तरफ, आप बोलो कि उदउ इला सबीली रब्बिक बिल हिकमति वल मौइज़ति अल हसना, दावत दो लोगों को अल्लाह के दीन की तरफ, उम्दा नसीहत से, हिकमत से। तो ये हुक्म अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को था, उसके बाद मुझे, हम सबको है, मेरी बहनों, आपको, मुझे, हम सबको है कि हमें अल्लाह के तरफ लोगों को बुलाना है, और ये भरोसा रखना है कि हम ही हिदायत पर हैं। कुरान हमारे पास है तो सब में ग्रेट हम हैं। हमको अपनी कदर करनी चाहिए। इंसान जब खुद की कदर करता ना, तो अल्लाह की कदर भी जान सकता है वो, है ना। तो खुद की कदर करना चाहिए, हमें ये यकीन होना चाहिए कि हम जो राह चल रहे हैं वो हिदायत की राह है। अब लोग आपको कुछ भी बोलेंगे आके, अरे तुम वो हो गए, फला हो गए, वहाबी हो गए हैं, तुम पुराने दीन पे नहीं चल रहे, असल यही है वो फला है, 10 चीजें आपको बोलेंगे, चिल्ला चिल्ला कर बोलेंगे, जोर डालने की कोशिश करेंगे आपके ऊपर। लेकिन आप इस्तकामत के साथ जमी रहना, कुरान के ऊपर आप चल रही है, मामूली बात नहीं है, आप अल्लाह के कलाम के फरमाबरदारी कर रही हैं, अल्लाह के कलाम के मुताबिक आपकी जिंदगी है, तो आप इस्तकामत के साथ जमे रहना। लोगों का पुकारा, लोगों की क्या कहते हैं कि डरावे, ये आप नहीं डरना, क्योंकि आप अल्लाह वाली हैं, आप अल्लाह की हिदायत पर हैं, तो जमे रहिए इस्तकामत के साथ।
किसी मलामत करने वाले की मलामत, किसी ऑब्जेक्शंस करने वाले के ऑब्जेक्शंस, आपको कोई धक्का ना दे। आप जमे रहे इस्तेकामत, उनको बुलाओ अपनी राह की तरफ, उनको बुलाओ। अब वो कितना भी आपसे बहस करें, लड़े, बोले कि तुम ऐसा हो जाओगे, तुम्हारा फला हो जाएगा, तुम बोले कि वलियों की बेहुर्मती करते तुम लोग, वो फला करते, कुछ भी आपको इल्जामात दें, कुछ भी आपको यानी बातें बनाएं, कुछ भी बोलें, आप इस्तेकामत के साथ जमे रहना और कहना कि नहीं, यही सीधी राह है, आप इस राह पर आइए। जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कहा कि इन्नका लअला हुदम मुस्तकीम, बेशक ए नबी आप ही हिदायत पर हैं। तो नबी की जो पैरवी करेगा वही हिदायत पर है, नबी हिदायत पर थे तो फिर नबी की जो पैरवी करेगा वही हिदायत पर है। फिर भी वह इन जादलू का, अगर फिर भी आपसे मुजादला करें, यानी बहस मुबाहसे करें, उलझने लगे, फकुलिल्लाहु अलमु बिमा तअमलून, तो आप कह दें तुम्हारे अमल से अल्लाह बखूबी वाकिफ है, यानी मैं कुछ भी अब तुमको बोलने वाली नहीं, क्योंकि तुम इतनी बहस कर रहे हो, इतनी बहस कर रहे हो। अगर तुमसे वो बहस मुबाहसा करें, उलझने लगे, जादलू का झगड़ा करने लगे तुमसे, फकुलिल्लाह, कह दो अल्लाह आलमहु बेहतर जानता है बीमा तमल, तुम क्या अमल कर रहे हो, तुम्हारी क्या हरकतें हैं, अल्लाह बेहतर जानता है, मैं उलझने वाली नहीं तुमसे। बहस मुबाहसे कर रही, जातियात पे ला ले रही, झगड़े कर रही, तो झगड़े तो माज सलाम, फखुल सलाम अलैक। पिछले हमने पढ़ा था ना सूरह बकरा की कई अहकामात, ये सूरह हज में भी, यानी मतलब ये कि अल्लाह ताला ने और तफसील से उसको बताए, हमने पढ़ा था ना मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने क्या कहा था, ए मूसा जब ये तुमसे बहस करें तो इनसे कहो खालू सलाम अलैक, सलाम अलैक, यानी तुम जो कर रहे ना, तुम्हारे अमल से अल्लाह खूब वाकिफ है, मैं जो कर रही हूँ वो सही है, मैं जो कर रहा हूँ, मूसा मूसा कह दो के मैं जो सिरात मुस्तकीम पे हूँ, सलाम अलैक, यानी माज सलाम कर दो, ने आके बहस मुबाहसा करेंगे तो यहीं पर भी, यहाँ पर भी अल्लाह ताला यही बोल रहे हैं कि तुम अगर ये फिर भी तुमसे, व इन जादलू का, अगर फिर भी तुमसे मुबाहसा करने लगे, झगड़ने लगे, तो फखुरिल्लाहु आलमू, कह दो कि अल्लाह बेहतर जानता है बीमा तमलून, जुम तुम अमल कर रहे हो, अल्लाह यहकुमू, अल्लाह फैसला कर देगा, बैनकुम, तुम्हारे और हमारे दरमियान, तुम्हारे ये सब इख्तलाफात का फैसला, ये तुम जो इख्तलाफात कर रहे हैं ना हमसे आके, तो अल्लाह यहकुमु बैनकुम यौम अल कियामा, कयामत के दिन अल्लाह ताला फैसला कर देगा, अल्लाह ताला इख्तलाफात का फैसला कर देगा, फी मा कुंतुम फी ही तख्तलिफून, जिसमें तुम इख्तलाफ कर रहे हो ना, वो इख्तलाफ का फैसला अल्लाह ताला कयामत में कर देगा। यानी बयान और इजहार हुज्जत के बाद, बयान कर दिया आप, बता दिए ये सीधी राह है, हुज्जत की तकमील कर दिए आप, अब फिर भी किच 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 करे जा रहे हैं, लड़े जा रहे हैं, लड़े जा रहे हैं, तो बोले ठीक है, माशाल्लाह, अल्लाह के सुपुर्द कर दे उनका मामला, कि अल्लाह ताला ही तुम्हारे इख्तलाफात का फैसला कयामत के दिन करेगा, आपको जो हक बताना है बता दीजिए। अब ऐसे नहीं कि मतलब उन्हीं के पीछे पड़े रहना है, कि नहीं उन्हों पड़ोस हैं, नहीं उन्हों रिश्तेदार हैं, अब हम दूसरी तरफ जा ही नहीं सकते जी, पहले इनको ही नहीं दिए हम पैगाम, अब उनके पीछे पड़े हैं, पीछे पड़े हैं, पीछे पड़े हैं, अब वो बहस कर रहे हैं, बहस कर रहे हैं, उतना पीछे नहीं पड़ना, आपको बता देना है ये हक है ये बातिल है, एक साथ टाइम नहीं मिल रहा, जब भी मिल रहा है, यानी जब भी चलते फिरते पकड़ने में आ रही, मुलाकातें हो रही, रिश्तेदारों से गाहे माहे मुलाकात हो रही, जब भी मिले उनसे हक का पॉइंट बता दें, ये हक है। अब उन्होंने कितना भी पुकारा करे अपना बातिल का, अब रे अल्लाह बेहतर जानता है, आपके इस अख्तिलाफ का फैसला अल्लाह कयामत में करेगा, ये हक है, मैंने आपके सामने रख लिया, तकमील हुज्जत मेरी हो गई, इख्तलाफात का फैसला तो क्या करेगा अल्लाह ताला, कयामत के दिन करेगा, यौम अल कियामा फी मा कुंतुम फीही तख्तलिफून, कयामत के दिन तुम्हारे इख्तलाफात का अल्लाह फैसला करेगा, क्यों, क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह ही जानता है आसमान, जो जो कुछ भी आसमानों में जमीन में है, अलम तालम, क्या तुमने ये नहीं जाना, क्या तुमने ये नहीं जाना कि अन्नल्लाह, के अल्लाह यालमु जानता है, माफी समा वल अर्ज, जो भी आसमान और जमीन के हर चीज के इल्म अल्लाह के पास है, इन्ना किता इन्ना दालिका फी किताब, बेशक ये सब एक किताब में लिखा हुआ है, और इन्ना अल्लाह यसीर, ये तो अल्लाह के लिए बड़ा आसान है, यानी अल्लाह ताला अपने कमाल इल्म में, यानी इतना उसका इल्म का कमाल, इतना पहुंचा हुआ है उसका इल्म कि तमाम मखलूकात को घेरे में लिए हुए उसका इल्म,
वला युहीदुना बिशय्यिन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, है ना, सूरह बकरा में हमने आयतुल कुर्सी में पढ़ा ना कि उसका इल्म तमाम चीजों को अहाते में लिए हुए है। आयतुल कुर्सी में पढ़ा ना, क्या लहु मा बैन आईदीहिम वमा खल्फहुम, आगे का जानता पीछे का जानता वो सब जानता, और वला युहीतुना बिशय्यिन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, कोई शय उसके अहाते इल्म से चुकी हुई नहीं है, सब उसके अहाते इल्म में, सब जानता है वो, आसमान और जमीन के सब राज जानता है। तुम्हारा क्या मामला, इंसान का क्या मामला है, जो बहस कर रहा उसका क्या मामला है, जिससे बहस की जा रही उसका क्या, सब जानता है वो। और ये तुम्हारी जो बातें ना सब लिखी हुई हैं, और आसमान और जमीन के राज भी सारे किताबें महफूज में हैं। और ये तो बड़ा अल्लाह के लिए बड़ा आसान है, क्योंकि वो रब हकीकी है। और ये मतलब वो रब हकीकी को छोड़कर, इतने बड़े अख्तियारात वाले मालिक को छोड़कर, जिस जिसकी इबादत कर रहे हैं ना, भाई आबुदना मिन दुनिल्ला, अल्लाह के अलावा जिस जिसकी इबादत कर रहे हैं, मालम युनजिल बिही सुल्तान, अल्लाह ने कोई दलील उनके लिए नाजिल नहीं फरमाई, मालम युनजिल, और नहीं नाजिल किया अल्लाह ने भी उसके लिए कोई सुल्तान दलील, वमा लैसा लहुम बिही इल्म, और ना ये खुद ही इसका कोई इल्म रखते हैं। आप देखिए जितने मुशरिक हैं जाहिल हैं, अल्लाह ने खुद कुरान में कहा अल मुशरिकुना हुमुल जाहिलून, अब मुशरिक ही जाहिल हैं, इल्म नहीं है तो इसीलिए जिहालत कर रहे हैं ना, शिर्क कर रहे हैं। उनको इल्म दो, अगर लेते हैं तो ठीक है, नहीं लेते हैं तो सुपुर्द कर दो अल्लाह के मामले को, कयामत के दिन अल्लाह उनका फैसला कर लेगा। जिसकी इबादत कर रहे ना अल्लाह को छोड़कर, अल्लाह ने कोई दलील उसके लिए नाजिल नहीं की, और उनके पास भी खुद दलील नहीं है, इबादत तो कर रहे हैं जाके धड़ल्ले से, फलां की फलां की फलां की, उनसे पूछो कहाँ लिखा है कुरान में, कहाँ है हदीस में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहीं ये कहा कि मेरे बाद तुम जितने भी बुजुर्गान दीन हैं उन सब की पैरवी करना, कहाँ कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल का मंशा हमें पूरा करना है। अब इनसे कहो तो ये नादान यही कहेंगे, नहीं जी वो भी तो अल्लाह के बंदे थे ना। ठीक है, अल्लाह के बंदे ही थे, तुम नहीं मानते, वली अल्लाह थे वो, बड़े बहुत बड़े शख्सियत थे वो, फलां थे फलां थे, तुमको क्या पता है। हाँ ठीक है, नहीं पता, कितनी भी बड़ी शख्सियत थे होंगे, नबी तो नहीं थे ना, ठीक है कितनी भी बड़ी शख्सियत थे होंगे, अल्लाह के सुपुर्द है ना उनका मामला, तुम क्यों पीछे पड़े हो उनके, उनके पीछे तुम क्यों पड़े हो। अच्छा ठीक है, क्या उन्होंने ये कहा कि मेरे मरने के बाद तुम मेरे पीछे चलना, मेरी मजारात पर आना, मेरे चढ़ावे चढ़ाना, चादरें चढ़ाना, फूल चढ़ाना, तुम आके मेरे दरगाह मेरी खबर का तवाफ करना, क्या उन्होंने कहा तुमसे, इल्म है ये तुम्हारे पास इस चीज का, नहीं। अल्लाह कहता है कि वमा लैसा लहुम बिही इल्म, और उनको इस चीज का इल्म नहीं है, वमा लिज़्ज़ालिमीना मिन नसीर, जालिमों का कोई मददगार नहीं है, यानी उनके पास ना अखली दलील है ना नकली दलील है कि कोई किताब बताएं कि मतलब देखो यहाँ पर ये अल्लाह की नाजिल करदा किताब बोलो, ऐसी किताबें बता लेंगे, वो फलाने लिखा, किसी की लिखी हुई किताब हमें नहीं चाहिए, सिर्फ अल्लाह की किताब चाहिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखवाल की किताब चाहिए, कौले रसूल यानी हदीस रसूल की बात चाहिए हमें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ना उनके पास कोई अखली दलील है ना नकली दलील है। अखली दलील भी नहीं है, अखली दलील किसे कहते हैं, जैसे हम पिछले पिछले हमने क्या कहते हैं कि इब्राहिम अलैहि सलाम के वाक़े में पढ़ा ना, इब्राहिम अलैहि सलाम ने क्या किया था, बुतों को जब तोड़ा, बड़ी बड़े बुत के हाथ में कुल्हाड़ी दे दी, तो क्या पूछा लोगों से, लोग आके पूछे कि इब्राहिम कि तुमने क्या क्या है, किसने किया, तुम ही नहीं किया, बताओ किसने किया, तो उन्होंने क्या क्या जवाब दिया इब्राहिम अलैहि सलाम ने, वो बड़े बुत के हाथ में कुल्हाड़ी उससे पूछो बोले, तो बोले कि अरे ये तो बोल भी नहीं सकता ना सुन सकता है, तो बोले जो ना तुमको सुन सकता ना बोल सकता ना वो अपने ऊपर बैठने वाली मक्खी को उड़ा सकता, तो तुम उसकी इबादत क्यों कर रहे हैं, पूछे ना, तो अखली दलील है ना ये, अखली दलील, अकल से सोचो, एक मिट्टी पे जाके तुम पूछ रहे हो, कोई पत्थर को लाके जाके पूछ रहा है, वो पूछ रहा है, कोई जाके दरख्त को पुकार रहा है, अरे वो दरख्त के पास इतनी मजाल नहीं कि वो एक जगह से उठ के दूसरी जगह जा सके, हिल नहीं सकता वो अपनी जगह से, फिर तुम जाके उसकी इबादत कर रहे हो, ना उनके पास अखली दलील है ना नकली दलील है ना किताबी कोई दलील है, बल्कि ये जालिमों का तो कोई मददगार ही नहीं है। वही दातुतला अलिम आयातुना, अल्लाह ताला बता रहे हैं जब भी इनके सामने हमारे कलाम की खुली हुई आयात पर तिलावत की जाती है, बय्यिनातिन खुले हुए आयात, तारीफ फी वजूहिल्लज़ीना कफरुल मुनकर,
आप काफिरों के चेहरों पर ना खुशी के आसार, साफ आसार देख लेंगे। अल्लाह की बातें बयान की जाती तो ऐसे चेहरे हो जाते जैसे कि इनके ऊपर कुछ क्या कहते हैं कि मौत तारी हो गई। ना खुशी के आसार, बड़े उदास चेहरे। हाँ, अल्लाह की बात बता रही, मुंह बसोर कर बैठेंगे। अस्तग़फिरुल्लाहिल अज़ीम। अल्लाह माफ करे, आज भी हमारे हमारे अपने जत्थों में, बता रही हूँ, अपने खानदानों में, हमारे अपने लोगों में, हमारे अपने दोस्त अहबाब में, देख लो अल्लाह की बात निकालते हैं तो मुंह ना शुक्री का, देख लो आप, ना गवारी का मुंह, ना खुशी का मुंह बना लेते हैं। हाँ, अल्लाह की बात अभी ने शुरू कर दी है। अरे ये तो काफिर का शोभा था, ये तो काफिर का वतीरा था। देखिए कुरान में अल्लाह कहता है, वइदा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनातिन, जब उनके सामने हमारी आयतें तिलावत की जाती, यानी अल्लाह की बातें बय्यिनात, यानी वाजह तौर पर खुली खुली आयतें बताई जाती, तारीफ फी वुजूहिल्लज़ीना कफरू अल मुनकर, तुम पहचान लेते उनके चेहरों को कि नाशुक्री है उनके चेहरों पर, सॉरी नाखुशी है उनके चेहरों पर। यकादूना यस्तून बिल्लज़ीना यतलून अलैहिम आयातिना, वो तो करीब होते कि हमारी आयतें सुनाने वालों पर हमला कर बैठे, यानी दस दराजी कर दें या बदजुबानी कर दें, जो हद से ज्यादा निकला हुआ होता ना। वो क्या करता, बस करो जी तुम्हारी बातें, खामोश बैठो, अपनी बात अपने पास रखो, भले दीन की बात, हाँ सब मालूम है, दीन बाद में पढ़ लेंगे। इस किस्म की कोई जाहिल होता है तो वो पिल पड़ता है। तो वो जमाने में मुशरिकीन और जलालत से जो घिरे हुए थे, अल्लाह की तौहीद रिसालत का बयान होता तो उनको बर्दाश्त नहीं होता था। बाज वक्त तो उनके चेहरे से जाहिर हो जाती नाखुशी, बाज दफा अपने हाथों से, बाज जुबानों से मुखालिफत करते, बाज हाथों से करते। ना सिर्फ उस जमाने में मेरी बहनों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये हुआ, बल्कि आप जितना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा फरमाबरदारी करेंगे, आपके साथ भी वो मामला होगा। लोग आपको बर्दाश्त नहीं करेंगे, चेहरे पर नागवारी ला लेंगे, हाथों से जुबानों से आपको रोकने की कोशिश करेंगे। देखिए आज भी अहले बिदत जो है, गुमराह फिरके जो हैं, कुरान हदीस के दलायल के साथ उनको बात की जाती तो नागवारी का मुंह बना लेते हैं। बास तो जुबानों से अपने कहते थे, बस जी तुम अपना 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 दीन अपने पास रखो भले, अब बास तो क्या करते हैं, हाथ ही उठा लेते गुस्से से, बोलना नहीं दीन की बात। लेकिन आप उसवे रसूल को पेश नजर रखते हुए सब्र के साथ बिल्कुल बात करें उनके साथ, नहीं यही हक है, जो मैं कह रही हूं वही हक है, चाहे तुम मानो या नहीं मानो यही हक है। कह दीजिए, क्या मैं तुम्हें इससे भी ज्यादा बदतर खबर दूं, यानी अल्लाह ताला बता रही, तुमको लग रहा ना कि ये बदतर हरकत कर रहे हैं, है ना, हमको हमको ऐसा लगता ना कि मतलब अरे ये तो क्या बदतरीन हरकत ये करे, मैं अल्लाह का इतना प्यारा कलाम इनको बतला रही हूँ, अल्लाह की प्यारी बातें, इतनी जबरदस्त कलाम, इतनी जबरदस्त बात अल्लाह सुब्हान तआला की मैं इनको बता रही हूँ, और ये है कि नाशुकरी बंदी ये मेरे ऊपर ही पिल पड़ रही है, मुझ पर ही हमला करने जा रही है, तो ये बहुत बुरा लगता ना हमको, बदतर चीज लगती ना। अब अल्लाह ताला बता रहे हैं, खुल अफु अफ अफा उनब्बीउकुम, क्या मैं तुमको खबर करूं, बिशर्रिन मिन ज़ालिक, इससे भी ज्यादा यानी बदतरीन चीज की खबर दूं, अन्नार, आग है वो, वादहा अल्लाह, जिसका वादा अल्लाह ने कर रखा है किससे, अल्लजीना कफरू, जिन लोगों ने कुफ्र किया ना, इनकार किया अल्लाह की बातों का, अल्लाह की बातों पर अमल नहीं करते, शिर्क करते हैं, कुफ्र करते हैं, तो अल्लाह ताला बता रही कि तुम बेफिक्र हो जाओ, तुम समझ रहे हो कि ये तुम्हारे साथ बदतरीन हरकत कर रहे हैं, नहीं, उससे भी बदतरीन चीज आग है जिसमें ये जाने वाले, वादा है अल्लाह का जो कुफ्र करता है, वह भी इसल मसीर, और उसी की तरफ तुम सबको लौट कर जाना है। और कैसी है, बी इसल मसीर, बुरी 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 जगह है जहां लौट के जाना है इनको, अल्लाह की तरफ तो सबको लौट के जाना है, लेकिन बी इसल मसीर है ये, यानी बुरा लौटना है उनका जो इनकार करते हैं दुनिया में। अल्लाह मिसालें देकर समझाता है, या यूहन्नास, ए लोगो, दुरी बमसलुन, बयान करता है अल्लाह एक मिसाल, फस्तमीउ लहू, कान लगाकर गौर से सुनो, फस्तमीउ लहू कहते हैं, फस्तमीउ कहते हैं, बस तुम कान लगाकर गौर से सुनो, यानी वो मिसाल को तुम कान लगाकर गौर से देखो कि इन्नल्लज़ीना तदउना मिन दूनिल्लाह, ये जिन जिन को अल्लाह के अलावा पुकारते हैं, लन यखलुकू, हरगिज भी वो कुछ पैदा नहीं कर सकते, नहीं अखलुकू, नहीं पैदा कर सकते वो, दुबाबन, एक मक्खी, मक्खी
अल्लाह ताला बता रही है, वो हरगिज भी एक मक्खी को भी पैदा नहीं कर सकते। वलविजतमउ लहू, गो के सारे ही जमा हो जाएं, यानी जिन जिन माबूदों ने बातिला की तुम इबादत कर रही है, अल्लाह को अल्लाह के अलावा छोड़ छोड़ के जिन से मदद तलब कर रही, उनको बोल रही मदद करो, इनको बोल रही मदद करो, ये बोल रही ये कयामत में हमारी मदद करेंगे, दुनिया में हमारी मदद करेंगे, हमारे परेशानियों को टालेंगे, ये मुश्किल कुशा है, ये हाजत रवा है, ये फला हमारी बीमारी को दूर करने वाले, ये औलाद देने वाले, ये हमारी पुकार को सुनने वाले। अल्लाह ताला बता रहे हैं, अरे जिन जिन को जाके तुम पुकार रहे ना, ये माबूदाने बातिला जिन जिन की तुम जाके मदद हासिल कर रहे, करने की कोशिश कर रहे हो, उनको पुकार रहे हो, उनको पुकार, ये सारे के सारे भी अब जमा होकर एक नहायत हकीर सी मखलूक, मक्खी ना मक्खी क्या है, एक हकीर मखलूक छोटी सी, अल्लाह ताला बता रहे हैं ये सारे के सारे भी मिल जाए ना, एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते। अरे मक्खी पैदा नहीं कर सकते, और तुम्हारी जहालत देखो, तुम अपने हाजत रवा समझ रहे हो उनको, तुम्हारी अकल पर तो मातम करना चाहिए, तुम्हारी इस अकल पर तो मातम है, अफसोस है, सद अफसोस। तो बेजान पत्थर जिनकी तुम इबादत कर रहे हो, वो मिट्टी पत्थर की तुम जाके इबादत कर रहे हो, अकल व शऊर अगर तुम्हारे पास रहता तो ये हरकत नहीं करते, तुम अकल शऊर से काम लो। अल्लाह के बंदे जो नेक थे मर गए, अल्लाह के पास चले गए, अल्लाह का मामला उनके सुपुर्द है, तुम क्यों इनके खबरों पर जाकर मरे पड़े हो वहां पर? ये तुम जिन जिन की इबादत करते हो, कोई कोई खड़ी मूर्ति की पूजा कर रहा है, तो कोई आड़ी मूर्ति की कर रहा है, बहरहाल जाकर नऊज बिल्ला सुम्मा नऊज बिल्ला क्या कर रहे हैं, औलिया कराम की बेहुरमती कर रहे हैं। औलिया कराम का बड़ा मर्तबा था, अल्लाह के नजदीक बड़ा मर्तबा है औलिया कराम का, ये जाकर क्या कर रहे हैं, उन्हीं के पास जाके शिर्क कर रहे हैं। कयामत में जब ये मिलेंगे ना, बोलेंगे अल्लाह खूब सजा दे इसको कि आकर मेरे पास बड़ी बेहुरमती करता था, मेरे खबरों के ऊपर आकर तवाफ करते, जब मैंने कभी जिंदगी में उसको हुक्म नहीं दिया था कि मेरे खबर के तवाफ कर, ये अपनी मनमानी जिहालत करता था। और देखिए साहिब खबर को तकलीफ होती है ये हरकतें करने से, जब उन्हें पता चलता है कि ये तुम्हारे साथ ही तुम्हारी हरकतें हो रही है तुम्हारे तकद्दस में, तो कोई खुश नहीं होता, रे मेरे तकद्दस में इतना अच्छा कर रहा है, नहीं तकलीफ होती उसे, कह रहे ये अल्लाह का हुक्म क्यों नहीं बजा ला रहा है, ये शिर्क क्यों कर रहा है, और ये शिर्क की वजह से उसे जहन्नम में डाला जाएगा। किसे? शिर्क करने वाले को। तो वो अफसोस करता है, वो बंदा जिसके लिए ये शिर्क करते, वो फरिश्ते जिनकी ये इबादत करते थे, मूर्तियां बना बना कर इबादत करते थे, तो अल्लाह ताला बता रही वो फरिश्ते जिनकी इबादत करते थे वही अल्लाह के सामने लड़जा व कर्जा, यानी अल्लाह के सामने लरस लरस कर वो कांप उठते हैं कि अल्लाह हमने तो कभी इनको ये नहीं कहा था कि हमारी इबादत करो, ये खुद कर रहे। तो अल्लाह ताला बता रही ये जितनी लोगों की तुम इबादत कर रहे हो अल्लाह को छोड़कर, जिन जिन को तुम यानी अल्लाह को छोड़कर जिस किसी की भी इबादत कर रहे हो, बड़े बड़े जिन्नात की भी कर रहे हो, शयातीन की कर रहे हो, बुतों की कर रहे हो, खबरों की कर, जिस जिसकी भी कर रहे हो इबादत अल्लाह को छोड़कर, वो सब भी मिल जाए, वो सब भी मिल जाए, तो एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते। व इन यसलुबहुम जुबाब शयन, अगर कोई मक्खी इनसे कोई चीज लेकर भागे, ला यस्तनकिदुहू, वो उसको छीन भी नहीं सकते मिनहू उससे। आपको पता है इसमें एक वाक्या है, एक यानी यहीं के हिंदुस्तान में ही तेलंगाना की बात है, कि यहीं पर यानी तेलंगाना स्टेट में गांव है, वो गांव में एक साहब ने इस्लाम कबूल किया था, तो उनके मामा पंडित थे, उनके मामा पंडित थे, तो वो शख्स जिसने इस्लाम कबूल किया था उसने क्या किया, वो पंडित को ले जाके कुरान दिए ट्रांसलेशन की, सिर्फ तेलुगु ट्रांसलेशन उसमें, यानी कोई उसमें अरबी नहीं थी, तेलुगु ट्रांसलेशन था। ये मैं कब की बात बता रही हूँ, 90s की बात बता रही हूँ, जब हम उनसे इंटरव्यू लेने के लिए गए थे, तो ये बतला रहे थे, अब्दुल्ला नाम है उनका, तो वो पंडित थे पहले, तो वो बतला रहे थे कि मेरे भांजे ने इस्लाम कबूल किया, वो लाकर मुझे दिया, तो मैं बोला कि ए ये क्या कर रहा है, तू बोले कि कौन से दीन में चले गया, मुसलमान हो गया तू बोले, तो बोले कि हाँ मैं मुसलमान हो गया, तुम भी पढ़ो ये किताब, तुमको समझ आएगा हकीकत क्या है। तो वो शख्स इंटरव्यू देते हुए बोल रहे थे कि मैंने उसकी बात को मतलब लाइट ले लिया, और बोला कि चलो किताब लाके दिया ना, मैं बेहरमती तो नहीं करता, वो कहीं ऐसी मंदिर के पत्थर के ऊपर बाजू में उसको रख दिए, कुरान को, कुरान सिर्फ ट्रांसलेशन था उसमें, तेलुगु ट्रांसलेशन रख दिए।
अब वो खुद मतलब बतला रहे थे कि मैं एक दिन ऐसे ही बैठा हुआ था मंदिर में, और बैठे बैठे मतलब कोई नहीं था, मंदिर खाली था, बैठा हुआ था, तो मैं बोला कि खाली खाली बैठे हो, किताब के ऊपर नजर पड़ी, तो मैं बोला कि खोल के देखेंगे आखिर इसमें क्या है, तेलुगु में ही है ना, तो ऐसे खोले तो बोले कि यही आयत सूरह हज की, ये आयत नंबर 73 है। ऐसे खोलते ही उनको ये आयत पढ़ने में आई, क्या लोगों एक मिसाल बयान की जा रही है, जरा कान लगाकर गौर से सुनो, अल्लाह के सिवा जिन जिन को तुम पुकारते हो वो एक मक्खी भी तो पैदा नहीं कर सकते, वो सारे के सारे ही जमा हो जाएं, बल्कि अगर मक्खी इनसे कोई चीज ले भागे तो ये तो उसे भी उससे छीन नहीं सकते। दुफत तालिब वल मतलूब, बड़े बड़ा बोदा है तलब करने वाला भी, बड़ा बोदा है वो जिससे तलब किया जा रहा है, यानी तालिब मतलूब, यानी जो तालिब है मुराद को पुकार रहा है वो भी, और मतलूब जिससे मुराद मांगी जा रही है, दो भी कमजोर हैं। तो जब इन्होंने ये तर्जमा पढ़ा आयत का तो बोले अरे हाँ, ऐसा मतलब बाज़ वक़्त होता ना पढ़ते पढ़ते से दूसरी तरफ नजर जाती ना, दूसरी तरफ नजर गई तो उन्होंने देखा कि वो बुत के सामने रहता ना, बुतों के सामने ये लोग जाकर वो कुछ मौज रखते, वो कुछ भी मीठी चीजें रखते, चढ़ावे चढ़ा दे, तो वाकई में देखे कि मतलब मक्खियां आ रही हैं और उठा उठा कर ले जा रही वहां से, और बुरी मक्खियां भिन भिन आ रही है, ना वो अपने ऊपर से मक्खी उड़ाता है, ना वो गिजा जो मक्खी लेके भाग रही है उसकी, उसी को चढ़ावा चढ़ाएगा ना, उसको पकड़ भी नहीं सकता। तो वो कहते हैं कि मेरे मेरे मतलब रूंगटे खड़े होकर मैं सब बंद करके निकल गया वहां से, यानी मतलब ये कि वो जो कुरान पढ़े थे एकदम उनको हैबत हुई दिल में कि अरे वाकई में ये तो ज़ऊफ़त तालिब वल मतलूब हो गया, ये बड़ा कमजोर है, ये वो तो कुछ भी नहीं कर सक रहा, तो उसको तो मक्खी आके उसके पास से गिज़ा उड़ा के ले जा रही, तो वो अल्लाह ताला खुद कह रहा कुरान में कि मक्खी अगर उनसे कोई चीज ले भागे तो ये उसे भी छीन नहीं सकते, वापस नहीं ले सकते, उतनी भी अख्तियार नहीं रखते, ये ना मक्खी बना सकते ना मक्खी को कोई छीन के ले गई चीज तो उसको वापस ले सकते, तो उनको तो रोंगटे खड़े हो गए ये बात पढ़कर। फिर कुरान नहीं पढ़ते ना वो लोग, हमारा काम है देना। देखिए वो भांजा वो मामू को दिया तो उसने मतलब वो पंडित था वो बना बन करा कुरान बन करके वैसे रख दिया ऊपर रख के, बोला कि मंदिर के बाहर, वो इंटरव्यू देते हुए हमें कह रहे थे कि मंदिर के बाहर गया मैं जाके, जब गाँव में जरा मतलब फ्रेश एयर लेंगे, अजीब हो रहा था मेरी दिल की कैफियत, तो बोला कि मतलब थोड़ा घूम के आऊंगा शायद दिल की कैफियत चेंज हो, वो घूमने के लिए बाहर निकले, जैसे ही देखते हैं कि बाजार में वो क्या कहते हैं मूर्तियां बनाने वाले क्या करते हैं, हथौड़ी छन्नी लेकर खूब मार मार के पत्थर को तराशते ना, तो वो मार मार के पत्थर को तराश रहे थे, तो वो बोले कि मुझे और भी हैबत होने लगी बाजी कि जब मैंने देखा कि ये पत्थर को मार मार कर इसको बना रहे हैं, ये इंसान इतना इतना बेबस है, ये इतना जयीफ कमजोर है ये पत्थर कि उसको मार मार के इंसान जो है ना बना रहा है, और उसी के सामने हम बेबस होकर हाथ जोड़कर ठहरते हैं, तो उन्हें बात समझ आ गई और उन्हें फौरी इस्लाम कबूल कर लिया। और हम जब इंटरव्यू लेने गए थे 90s की बात बता रही हूँ, जब उन्होंने अपने साथ यानी अपने साथ दूसरों को तबलीग करके वो पंडित मुसलमान हुए, और अपने साथ दूसरों को यानी तकरीबन हम जब गए थे उनके घर इंटरव्यू लेने के लिए, तो खवातीन बच्चे बड़े सब मिलाकर 100 के करीब लोग इस्लाम कबूल कर लिए थे, सुभान अल्लाह। देखिए एक एक आयत इंसान की जिंदगी को बदल देती है मेरी बहनों। असल बात यह है कि हमें अल्लाह की कदर करना है, हमने वैसी कदर नहीं जानी जिस तरह अल्लाह की कदर करनी चाहिए। अल्लाह ताला खुद कहता है मा कदर अल्लाह हक्का कदरी ही इन अल्लाह लखबीयुन अजीज, अल्लाह तो बड़ा जबरदस्त कुव्वत वाला जबरदस्त है गालिब है, लेकिन बंदे उसकी कदर नहीं करते, और अल्लाह की कदर उसके कदर के मुताबिक करना ये बहुत बड़ी बात है मेरी बहनों, बहुत बड़ी बात है। अल्लाह हमें नसीब करे अल्लाह की कदर करना, और अल्लाह की कदर करना ये है मेरी बहनों के हम अल्लाह के दीन को लोगों तक पहुंचाएं, क्योंकि हम पहुंचाने का इरादा करें, अल्लाह की कदर करने का हम मुसम्मम इरादा करें तो अल्लाह हमारी मदद करता है, क्योंकि अल्लाह चुन लेता है, अल्लाह अल्लाह यस्तफी, अल्लाह चुन लेता है मिनल मलाइका फरिश्तों में से भी रसूलन, भेजे हुए रसूलों को ही चुन लेता है, और वमिनन नास लोगों में से भी चुन लेता है, फरिश्तों में से भी और इंसानों में से भी रसूलों को अल्लाह ही ने चुना है। इन अल्लाह समीउन बसीर, अल्लाह बहुत सुनने वाला और बहुत देखने वाला है, वो जानता है जो कुछ आगे है, जो जानता है जो कुछ पीछे, और अल्लाह ही की तरफ सब काम लौटाए जाते हैं, यानी वो जानता है हमारी नीयत क्या है। अगर हमारी नीयत खालिस होती है मेरी बहनों और अल्लाह की
राह में हम उसके हक अदा करने के लिए उसकी कदर की उसका कदर करने वालियां अगर हम बनती हैं, उसके दीन की उसकी उसकी कदर करने वालियां, अल्लाह की कदर करने वालियां, अल्लाह के दीन की कदर करने वालियां अगर हम बनती हैं, तो अल्लाह ताला हमारी मदद करेगा। और अल्लाह की कदर ये है कि हम उसके दीन को लोगों तक पहुंचाएं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि सब काम उसी की तरफ लौटाए जाते हैं। तो ऐ ईमान वालों, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इरकऊ वस्जुदू वअबुदू, रुकू करो, सजदे करो, अल्लाह की इबादत करो जो कि तुम्हारा रब है। वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ्लिहून, हर वो नेक काम करते रहो ताकि तुम कामयाब बन जाओ। यानी फलाह, कामयाबी, अल्लाह की इबादत, इताअत, जितने भी अफ़ाल खैर हैं, जितने भी बेहतरीन काम है, उससे हमें रुकना नहीं है। अल्लाह की इबादत और इताअत से हमें गुरेज नहीं करना है। हर वो काम जो मामूली भी इंसान समझता है उसको मामूली नहीं समझे, बल्कि वो कर गुजरे, नेक काम करते रहो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। और अल्लाह के सब में नेक कामों में सब में अफजल वाला अमल कौन सा है? जिहादे फी सबीलिल्लाह। अल्लाह पाक कहता है वजाहिदु फिल्लाहि हक्का जिहाद ही, अल्लाह की राह में वैसा ही जिहाद करो जैसा जिहाद का हक है। यानी अल्लाह के कलीमे को बुलंद करना, अल्लाह के कलीमे को बुलंद करना और मुशरिकीन को, जालिमों को रोकना उनके जुल्म से, उनके शिर्क से। इसमें जिहाद से मुराद नफ्स का भी जिहाद है। और अफजल जिहाद कौन सा है जो जिसके बराबर कोई अमल नहीं है? सही बुखारी के हदीस में आता है कि उसके बराबर कोई अमल नहीं है, कोई जिहाद फी सबीलिल्लाह से बढ़कर कोई अमल नहीं है। वो जिहाद वो है जो अल्लाह के कलिमे को बुलंद करने के लिए किया जाता है, जालिमों के सफाई के लिए, मुशरिकों के सफाई के लिए किया जाता है। उसी ने तुमको हुवज तबाकुम, उसी ने तुमको चुन लिया, बरगजीदा कर लिया, वमा जाला अलैकुम फिद दीन, और तुम पर दीन के बारे में मिन हरजिन कोई तंगी नहीं डाली। यानी अल्लाह ताला ने जो अहकाम हमें दिए हैं मेरी बहनों, कोई तंगी नहीं है हमें उस पर, कोई परेशानी नहीं है अमल करने के लिए, बिल्कुल कर सकते हैं। बेहतरीन दीन अल्लाह ने हमको दिया है, मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, तुम्हारे बाप इब्राहिम का दीन। वहुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन मिन कब्लु वफी हाद अली यकून रसूल शहीदन अलीकुम वतुकुन शुहदा लन्नास। सुभान अल्लाह, अल्लाह कहता है कि तुम्हारा नाम अल्लाह ने उसी ने तु अल्लाह ने तुम्हारा नाम मुसलमान रखा इस कुरान से पहले और इसमें भी, ताकि पैगंबर तुम पर गवाह हो जाए और तमाम लोगों के गवाह बन जाओ और तुम तमाम लोगों के गवाह बन जाओ। इस जिमन में ये सेम आयत पहले भी गुजर चुकी, पिछले भी अल्लाह ताला ने कहा ना कि मतलब ये जब आयत पढ़ते तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत रोते थे कि अल्लाह ने हमको गवाह बना दिया लोगों पर। ये कि कुरान, इस कुरान में भी इसका जिक्र है, अल्लाह ने हम मुसलमान हमें यानी नाम रखा हमारा, इससे पहले भी लोगों का नाम मुसलमान ही रखा था, लिहाजा अब करना क्या है हमें? हमको तो गवाह बना दिया अल्लाह, रसूलों को यानी तमाम, यानी हादल यकुन रसूल शहीदन अलैकुम, पैगंबर तुम पर गवाह हो जाए और तुम तमाम लोगों के गवाह बन जाओ। इन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता रहे हैं कि तुम तमाम लोगों के गवाह बन जाओ, पैगंबर तुम पर गवाह बन जाए, इन पैगंबर तुम्हारी गवाही देंगे कि हाँ ये सच्चे रसूल हैं, और तुम गवाह बन जाओ इस बात पे कि तमाम लोगों के तुम गवाह बन जाओ। ये गवाही कब होगी मेरी बहनों? ये गवाही कयामत के दिन होगी, जैसे मैंने कहा अभी आपको कि सूरह बकरा में इसका एक्सप्लेनेशन गुजर चुका। तो बहरहाल ये कि आगे अल्लाह ताला आखिरी पैगाम ये हज का मिलता है हमें कि अकीमुस्सला व आतुज़्ज़का व अतसिमु बिल्लाह, नमाज को कायम रखो, जकात दो और अल्लाह को मजबूती से थाम लो। खबरदार कि कोई हमारे पाए लग्जिस में थोड़ी सी भी पाए सबात में हमें थोड़ी सी भी लग्जिस आने ना पाए, यानी हमारे कदम ऐसे जम जाएं कि हमें कोई बातिल का तूफान भी हिला ना सके, वैसे हमें वातसिमु बिल्लाह का मामला करना है, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लेना है, अल्लाह को मजबूती से थाम लेना है। हुवा मौलाकुम, वही तुम्हारा मौला है, फनिअमल मौला व निअमन नसीर। सुभान अल्लाह, बेहतरीन मौला, बेहतरीन मददगार, बेहतरीन वाली, बेहतरीन मालिक, बेहतरीन मददगार, ये हमारा रब है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारा बेहतरीन मौला व नसीर बन जाए और हमें दीन इस्लाम के सरबुलंदी के लिए अपनी ताकतें कुव्वतें लगाने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा बारिक ली व लकुम, आमीन या रब्बल आलमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।